वेलकम टू सस्ता बाज़ार। सस्ता बाज़ार में आज टीवी आया है नांदेड़ से। जी हाँ, देख सकते हो हमारे कस्टमर जयेश गायकवाड़ ने भेजा है ये पार्सल। एलईडी टीवी आया है सस्ता बाज़ार सर्विस सेंटर में। क्या इश्यूज़ है कृष्णा जी इसमें? कितने लाइटिंग हुआ है, कस्टमर बोला कि चेक करते इसको क्या है। ओके सो देखिए कृष्णा जी ये टीवीज़ को ऑन करके रिपेयर करेंगे सेम डे में। आज ही ये टीवीज़ हमारे पास आई है, आज ही हम इसे रिपेयर करेंगे और रिपेयर करके फिर जाएगा ये नांदेड़ सेम डे ट्रांसपोर्ट में। जी हाँ, आप हमें इंडिया के किसी भी कोने में टीवीज़ लगा सकते हो, हम सेम डे रिपेयर करके और आपको लगाएंगे सेम डे ट्रांसपोर्टेशन में। सो आज ही कॉल कीजिए सस्ता बाज़ार सर्विस सेंटर में। थैंक यू।